दोस्तों ये आदमी एटीएम में पैसे चोरी करता है। फिर ये बैंक का मैनेजर चोर को कैमरे में चोरी करते उसको फोन करता है, कहता है हमारे एटीएम में से कोई चोर पैसे चोरी कर रहा है। ये पुलिस चोर से पूछती है, ओए कहाँ से आ रहा है, कहाँ पर जा रहा है। ये चोर कहता है मैं ऑफिस से आ रहा हूँ और अपने घर पर जा रहा हूँ। अगर तूने एटीएम में से पैसे चोरी किए होंगे तो सारे पैसे तेरे पास ही होंगे। जल्दी कर अपना ये बैग खोलकर हमें दिखा और अपने बैग की हमें तलाशी दे। फिर ये चोर कहता है सर इस बैग में सिर्फ मेरे कपड़े हैं, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। देखो ये चोर पूरे पैसे बैग में से अपने कपड़ों में पैसे छुपा लेता है। ये पुलिस वाले कहते हैं हमारा शक गलत निकला। फिर ये आदमी पुलिस को बता देता है और पुलिस मौके पर पहुंचकर पैसे बरामद कर लेती है। ये चोर पकड़ा जाता है।